चलो आज खाना बना के खा लेते हैं, नहीं तो कोई जंगली जानवर आ जाएगा और मेरा खाना खा जाएगा। मुझे लगता है कि कोई जंगली जानवर आ रहा है। तुम बहन जल्दी से खाना बना लो, मैं खाना खा के चली जाऊंगी। मुझे बहुत डर लगता है, अपने घर से बहुत दूर आई हूँ और मुझे लगता है कि तुमको घर जाना चाहिए। चलो चलते हैं, फिर बाद में आते हैं। ना जाने लोग कहाँ चले गए मेरे आते ही। खाना आज मैं खाना सारा खा लूँगा और इसको खाकर घर अपने चला जाऊँगा और मुझे कोई रोक नहीं, क्योंकि मैं हाथी हूँ और हाथी कभी खाना किसी का छोड़ता नहीं है और खा लेता है और मुझे खाना चाहिए। हाँ हाँ।